कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नम। अज मंगल भवन मंगल हारी, द्रबहु सुदशरथ अजर बिहारी। कुंडल मकर मुकुट सिर भ्राजा, कुटिल केस जानू मधुप समाजा। और श्री वत्स रुचिर बनमाला, पदिक हार भूषण मणि जाला। जिनके कानों में मरकत कुंडल, सिर पर मुकुट विराजमान था और घुंघराले बाल मानो भौरे के झुंड के समान थे। श्रीवात्सव का चिन्ह हृदय पर और कंठ में सुंदर वनमाला तथा हीरों का हार और मणियों से जड़े हुए आभूषण थे। के हरि कंदर चारु जनेऊ, बाहु विभूषण सुंदर तेहु। करिकर सरीस सुभग भुजंडा, कटी निशंग कर सिर को दंडा। जिनकी गर्दन सिंह के समान ऊंची और कांधे में जिनके शोभा मान्य है तथा भुजाओं में सुंदर भूषण धारण किए हुए हैं। जिनका लंबी बाहों में बाजूबंद, कमर में तरकस और हाथ में धनुष बाण शोभा मान्य है। दोहा। तड़ित बिनंदक पीतपत उदर रखे बरतीना, नाभि मनोहर लेत जनु जमुन भवर छवि छीना। जिनका पीताम्बर बिजली को भी मात कर रहा है और पेट में सुंदर 3 रेखाओं और मन को मोहने वाली नाभि मानो यमुना के भंवर की शोभा को छीन ले रही है। पदराजीव बरनी नहीं जाई, मुनि मन मधुप बस ही जहि माही। वाम भाग शोभत अनुकूला, आदि शक्ति छवि निधि जगमूला। फिर उनके चरण कमलों का वर्णन नहीं हो सकता, जिनमें मुनियों के मन रूपी भौरे वास करते हैं। उनके वाम भाग में उनके अनुकूल शोभा की खानी आदि शक्ति श्री सीता जी शोभा मान्य है। जासु अंश अप जाहि गुण खानी, अगणित लक्ष्य उमा ब्रह्मानी। भुक्ति विलास जासु जग होई, राम बाम दिसि सीता सोही। जिनके अंश से गुणों की खान अगणित पार्वती, लक्ष्मी और ब्रह्माणी उत्पन्न होती है। जिनकी भोग के संकेत से संसार की उत्पत्ति होती है, वे सीता जी श्री रामचंद्र जी के बाएं भाग में विद्यमान है। छवि समुद्र हरि रूप बिलोकी, एक टक रहे नयन पटरो की। चित्तवाही सादर रूप अनुपा, तपति न मानहि मुनि तरु सतरूपा। शोभा के समुद्र भगवान विष्णु के रूप
को देखकर नेत्रों का पलक गिरना रुक गया। उस अनुपम रूप को सादर एवं प्रेम पूर्वक देखते हुए मनु और सात रूप को प्राप्त नहीं होती थी। हर्ष विवश तन दशा भुलानी, परे दंड इव गाहि पद पामी। सिर परेश प्रभु निज कर गंजा, तुरत उठाए करुणा पुंजा। वे आनंद के वश होने से शरीर की दशा भूल गए और पाँव पकड़कर दंड के समान गिर पड़े, पर तब अपने कमल के समान हाथों से उनके मस्तक को स्पर्श करते हुए करुणा के समूह प्रभु ने तुरंत ही उन्हें पृथ्वी से उठा लिया। दोहा। बोल के पानी दी पुनि अति प्रसन्न मोहि जानी, माँ कहु बर जोई भव मन महादानी अनुमानी। फिर कृपानिधान ने हर्षित होकर कहा, राजन, मुझको अत्यंत प्रसन्न और महादानी समझकर जो तुम्हारे मन को अच्छा लगे सो वर मांगो। सुनी प्रभु बचन जोर जुग पानी, धरि धीरज बोले मधुबानी। नाथ देखी पद कमल तुम्हारे, अब पूरे सब काम हमारे। तब प्रभु के ऐसा वचन को सुनकर महाराजा हाथ जोड़ और धैर्य धारण कर मीठी वाणी बोले, हे नाथ, आपके चरण कमलों का दर्शन कर अब हमारे सब कार्य पूरे हो गए। एक लालसा बड़ी उर्माही, सुगम अगम कहीं जाति सुनाई। तुम ही देत अति सुगम गोसाई, अगर लाग मोहि निज कृपनाई। किंतु हमारे मन में एक और बड़ी लालसा है जो सुगम तथा अगम भी है। वह कहीं नहीं जाती है। हे गोसाई, यदि आपको वह देने में अत्यंत सुगम है, किंतु मुझे अपनी कृपाणता से अगम ही लगती है। जथा दरिद्र विभूधरि पाई, बहु संपत्ति मागत सकुचाई। तासु प्रभाव जान नहीं सोई, तथा हृदय मग संशय होई। जैसा दरिद्र कल्प वृक्ष को पाकर भी अधिक संपत्ति मांगते हुए संकोच करता है और उसके प्रभाव को नहीं जानता है, वैसे ही मेरे हृदय में शंका हो रही है। सो तुम ही जानहु अंतर्जामी, पूर्वहु मोरे मनोरथ स्वामी। सकुच बिहाई मागु निप मोही, मोर नहीं आदेश कुछ तो ही। सो हे अंतर्यामी, आप उसे जानते हैं, मेरा मनोरथ पूर्ण कीजिए। तब भगवान ने कहा, हे राजन, आप संकोच छोड़कर मुझसे मांगिए, मुझे तुम्हारे लिए आदेश कुछ नहीं है। दोहा। दानी सरोमणि कृपानिधि, नाथ कहे सती बाहु। चाहु तुम्हें समान सुत प्रभु, सन कवन दुराहु। तब मनु ने कहा, हे दीनदयाल, मेरी सरोमणि कृपा के सागर और हे नाथ, मैं सच्चे भाव से कहता हूँ, मैं आपके ही समान पुत्र चाहता हूँ। प्रभु से कौन सा छिपाव है। देखी प्रीति सुनी वचन अमोले, एवमस्तु करुणा निधि बोले। आप मरीच को जे कहु जाई, निप तब तैन होब मैं आई। तब
मनु की ऐसी प्रीति देख और उनके अमूल वचनों को सुनकर करुणा सागर प्रभु ने कहा, एव मस्तु, परंतु मैं अपने समान पुत्र को कहाँ जाकर खोजूं? इसलिए हे राजन, मैं स्वयं ही आकर तुम्हारा पुत्र होऊंगा। सतरूपहि बिलोकहि कर जोरी, देवी मागु बर जोई रुचि तोरी। जो बर नाथ चतुर नप मांगा, सोई के पाल मोही अति प्रिय लागा। तब शतरूप को हाथ जोड़े देख भगवान ने कहा, हे देवी, तुम्हारी भी जो इच्छा हो वर मांगो। इस पर उन्होंने कहा, हे नाथ, चतुर राजा ने जो वर मांगा है मुझको भी वही प्रिय लगता है। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। कथा विसर्जन होते हैं, सुनो वीर हनुमान। देवता सब आश्रम गए, शंभु गए कैलाश। जो जन जहाँ से आए हो, कथा सुनो मन लाए। सो अपने धाम को विदा हो हर्षाय। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। जय जय राम कथा, जय श्री राम कथा। इसे श्रवण कर मिट जाती है जन्म जन्म की व्यथा। जय जय राम कथा, जय श्री राम कथा।